दोस्तों आज बताने वाला हूँ आपको एक ऐसे इंसान के बारे में जो टाइपिंग के लिए या कंप्यूटर पर या टाइपराइटर पे टाइप जो करते हैं उसके लिए क्रेजी है। हम लोग अगर नॉवल लिखेंगे तो कितना लिख सकते हैं? कुछ वर्ड्स, कुछ हज़ार पेजेस। इस इंसान ने 16 साल में अपना टारगेट पूरा किया है जो उसके मन में था। 1 से लेकर 1 मिलियन तक सारे नंबर्स को इसने, न्यूमेरिक को, वर्ड्स को, नॉर्मल जो वर्ड्स होते हैं इंग्लिश में उसमें लिखा इसने। और इसने काम शुरू किया था 1982 में, जो काम इसने ख़त्म किया है 1998 में। यानी इसको पूरे 16 साल लगे इस काम को करने में। इस इंसान का नाम है डैनी जोन्स और ये ऑस्ट्रेलिया का रहने वाला है और ऑस्ट्रेलिया में ये मेलबर्न का रहने वाला है। इसने ये काम करने के लिए जो पूछा कि किसी ने कि भाई आपने ये रिपीटेड जो काम करना है बार बार, एक बड़ा ही बोरिंग काम आपने क्यों चुना? तो उसने बोला कि मुझे ये शौक था लिखने का, मेरा टारगेट था ज़िंदगी में कि मैं 1 से लेकर 1 मिलियन तक कैसे वर्ड्स लिखने हैं उसे प्रॉपर टाइप करके लिख के दिखाऊँ लोगों को। और इसने पूरे 16 साल लगाए। है ना अजीबोगरीब फैक्ट? ऐसे ही अजीबोगरीब फैक्ट जानने के लिए जुड़े रहिए मेरे साथ। इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए एंड कीप मी मोटिवेटिंग।